الله الله الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم بزرگوں، دوستو، ٹیچرز، اسٹوڈینٹس، علماء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے بار بار یہ خیال آتا ہے کہ سلام دو ہی بار بولنی چاہیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. آج الحمدللہ بہت زبردست پروگرام ہو رہا ہے، آپ لوگوں کا دیکھ کر کے دم دل خوش ہوا کہ کس طریقے سے بچے اپنی پرفارمنس دے رہے ہیں اور کس طریقے سے آخری ڈرامہ پیش کیا، اور الحمدللہ زبردست طریقے سے میسج دے رہے ہیں. اور یہی میسج الحمدللہ ہر تقریر میں آپ کو ملے گا. نور الدین، شیخ نور الدین عمری، انہوں نے بھی وہی بات کہی، اور وہی بات میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بھی کرنی ہے، اور دوسرے انداز میں جس طریقے سے میں کر سکتا ہوں اسے کر سکتا ہوں انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالی جو تین خطبت حاجہ کی آیتیں پڑھی ہیں، اس کے اندر بار بار تینوں آیتوں کے اندر تقوی اختیار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. اور اگر ہم اپنی زندگی میں تقوی اختیار کر لیں تو ہمارا سارا بیڑا پار ہو سکتا ہے. صرف تقوی اختیار کر لیں تو پھر بیڑا پار ہو سکتا ہے، کیونکہ قرآن کے اندر بہت ساری آیتیں ہیں. ایک آیت صرف پڑھ کے بتاتا ہوں، سورۃ الانفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 29 کے اندر، جہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ، اے ایمان والو اگر تم تقوی اختیار کرو تو اللہ تم کو فرقان دے دے گا، ایک تمیز دے دے گا، تفریق کرنے کے لیے اچھے برے کی تمیز دے دے گا. فرقان یا جعل لکم فرقان، وہ تمہارے لیے تمیز کرنے کے لیے ایک فرقان دے دے گا، تو طریقہ دے دے گا کہ آپ اچھے برے میں پہچان کر سکو. وہ یو کفر انکم سیاتکم، اور تمہاری گناہیں، تمہارے غلطیاں تم سے دور کر دے گا. وہ یغفر لکم ذنوبکم، اور تمہاری گناہوں کو معاف کر دے گا. وہ اللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ بڑا فضل کرنے والا ہے. تو سب سے پہلے ہم اپنی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کریں تو انشاءاللہ باقی کام آسان ہوں گے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ علم ہم حاصل کیوں کرتے ہیں. علم ہم اس لیے حاصل کرتے ہیں کہ کوئی بھی کام جو ہم کر رہے ہیں وہ کام بخوبی انجام ہو. کوئی بھی عمل کرنے کے لیے، کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کا علم ہم کو معلوم ہونا بہت ضروری ہے. چاہے دنیاوی کام ہو، چاہے دینی کام ہو، کوئی بھی کام ہو، اس کا علم ہم کو حاصل ہونا ضروری ہے. اگر ہم کو نماز پڑھنا ہے تو ہم کو اس کا علم حاصل ہونا ضروری ہے کہ کس طریقے سے ہم نماز پڑھیں. اگر ہم کو زکوٰۃ دینا ہے تو اس کا علم حاصل ہونا ہے کہ ہم کس طریقے سے زکوٰۃ دیں. اگر ہم کو کسی کا علاج کرنا ہے، معالجہ کرنا ہے، بیماری دور کرنا ہے، تو ہم کو اس کا علم حاصل کرنا ہوگا کہ کس طریقے سے اس کا ہم علاج کریں. تو ہر عمل کے لیے ہم کو اس کا علم حاصل کرنا ضروری ہے. اگر علم نہیں حاصل کرتے ہیں تو ہم اس کے اندر بڑی غلطیاں کریں گے اور کرتے چلے آ رہے ہیں. جیسے مثال کے طور پر نماز ہی دیکھیے، ہمارے سماج کے اندر کتنے طریقے کی نماز ہے. اگر ہم نماز کے تعلق سے اچھا صحیح علم حاصل کرتے تو یہ اختلافات ہمارے بیچ میں نہیں ہوتا. اسی طرح ہم یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہمارا دین جو ہے یہ صرف ریچولس کا نہیں ہے، صرف کچھ کلمات پڑھ لیں یا نماز پڑھ لیں یا زکوٰۃ دے لیں، صرف یہ دین اس طریقے سے نہیں ہے، بلکہ یہ دین اسلام الحمدللہ ہر شعبے زندگی کی میں رہنمائی کرتا ہے. ہمارا کوئی بھی زندگی کا شعبہ ایسا نہیں ہے جس کے اندر اسلام ہماری رہنمائی نہیں کرتا ہے. بچپن سے لے کے جوانی تک، موت تک،
सुबह से लेके शाम तक, चाहे इक्तिसादी मामलात हों, चाहे माशराती मामलात हों, चाहे इकोनॉमिक्स का मामला हो, चाहे माशराती मामला हो, कोई भी मामला हो, एजुकेशन का मामला, कोई भी मामला हो, अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। इसीलिए हमको ये चाहिए कि हमको ऐसा इल्म हासिल करे जो मुकम्मल तरीके से हमारी रहनुमाई कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह दीन इल्म हासिल करने का मकसद जो होता है वो ये कि हमारी दुनिया अच्छी बन जाए या फिर आखिरत अच्छी बन जाए। कुछ लोग जो है इसलिए इल्म का हासिल करते हैं कि उनकी दुनिया अच्छी बन जाए, कुछ लोग आखिरत का इल्म हासिल करते हैं कि आखिरत की दुनिया अच्छी बन जाए। तो अगर हम दीन का इल्म, दुनिया का इल्म हासिल करेंगे तो हमारी दुनिया अच्छी से अच्छी बनेगी, लेकिन इसका यकीन नहीं है कि दुनिया वाकई अच्छी बनेगी। हम दीन दुनियावी इल्म हासिल करेंगे तो इस जरूर उसे मालूम होता है कि दुनिया अच्छी बनेगी, लेकिन इसका यकीन नहीं है कि वाकई हमारी दुनिया अच्छी बनेगी। लेकिन आखिरत का अगर हम इल्म हासिल करते हैं तो यकीनन ये दुनिया भी अच्छी बनेगी और आखिरत भी यकीनन अच्छी बनेगी। मिसाल के तौर पर दुनियावी इल्म हासिल करते करते या दुनिया तरक्की करते करते कहां पहुंची ये देखिए। बल्कि एक मिसाल के तौर से हम समझा सकते हैं कि दुनियावी इल्म हासिल करते करते जो बहुत बड़े एजुकेटेड और बहुत बड़े तालीम याफ्ता लोग हैं वो कहते हैं कि देखो तुम लोग कितने मुसलमान गंदे लोग हो, तुम कितने गंदे लोग हो, तुम लोग अपने हाथ से पखाना धोते हो, जब टॉयलेट जाते हो तो उसको गलीफ को अपने हाथ से लगाते हो, हम लोग कितने महजब हैं, कितने अच्छे साफ सुथरे लोग हैं, हम पेपर का इस्तेमाल करते हैं, हम पेपर से उसको छूते हैं, अपने हाथ से नहीं छूते हैं, हम पेपर से इस्तेमाल करते हैं, पेपर इस्तेमाल करके साफ कर लेते हैं, तो तुम लोग कितने गंदे लोग हो, तुमसे तो हाथ मिलाने को भी दिल नहीं कहता। इस तरीके से तरक्की करते करते वो पेपर का इस्तेमाल करते हैं और ये समझते हैं कि हम बहुत अच्छे लोग हैं। मैं उनको एक मिसाल देता हूँ, मेरी बात होते रहती है। मैंने एक मरतबा साउथ अफ्रीकन है नेट के ऊपर से साउथ अफ्रीकन से बात करते करते मैं कहता हूँ कि भाई अगर ये समझते हो कि पेपर से आप उस जगह को पोछ करके साफ हो सकता है तो वो उसी तरीके से हाथ अगर हम पानी से धोते हैं तो हाथ कैसे नहीं धो सकता है, फिर हाथ भी तो उसी तरीके से धो सकते हैं ना। जिस तरीके से पेपर से वो जगह पुछ सकती है, साफ हो सकता है, अगर आप ये समझते हैं कि वो साफ हो गया है तो पानी से हम हाथ धोते हैं, साबुन से हाथ धोते हैं तो हमारा हाथ भी तो साफ हो सकता है ना। लेकिन एक मिसाल से बात को समझाई जा सकती है। मैं एक मिसाल देता हूँ कि अगर दो शख्स, दो बच्चे अगर खाना खा रहे हैं प्लेट के अंदर, एक बच्चा खाना खाने के बाद में, पूरा खत्म होने के बाद में पेपर से उसको पोछ देता है, साफ कर लेता है, और दूसरा बच्चा खाना खाने के बाद में उसको पानी से धोता है, बर्तन को, प्लेट को, बर्तन पानी से धोता है। अब धोने और दोनों साफ करने के बाद में, एक पेपर से साफ किया है, एक पानी से धोया है, अब दोनों बर्तन को उठा करके सूंघेंगे तो किस बर्तन से खुशबू आएगी? जाहिर है उस बर्तन से खुशबू आएगी जिसमें पेपर से पोछा गया। तो जाहिर जब पेपर से अगर आप साफ करेंगे तो वो चीज बाकी रहेगी, खुशबू वहां गंदगी की रहेगी, वो पूरे मुकम्मल तरीके से साफ नहीं हुआ है। तो इससे ये मालूम हुआ कि पेपर से अच्छी तरह साफ नहीं होता है, लेकिन तरक्की करके वो ये कहते हैं कि हम ज्यादा महजब है, लेकिन दुनिया उनकी और बदतर बनती जा रही है। और एक साहब उसकी अच्छी मिसाल देते हैं कि आम खाइए आप, आम खाने के बाद में अपने हाथ से उसको छिलिए और वो के खाइए और रस जो है पूरा आम से भर गया है, अपने हाथों में लग गया है, अब आम खाने के बाद में अगर उसको साफ करना है तो आप पेपर से उसको पोछ लीजिए एक मरतबा और फिर देखिए कि क्या हालत है। पेपर से पोछने के बाद में भी फिर उसकी बदबू रहेगी, उसकी खुशबू रहेगी आम की, है कि नहीं? लेकिन अगर उसी हाथ को हम अच्छी तरीके से पानी से धो लें तो वो खुशबू खत्म हो जाएगी, साफ अच्छी तरीके से साफ हो जाएगा। तो बताने का मकसद ये है कि अगर हम दुनियावी इल्म हासिल करते हैं तो इसका यकीन नहीं है कि दुनिया हमारी अच्छी बनेगी ही, बल्कि दुनिया बदतर, कुछ शोबे में तो बदतर से बदतर रहेगी। जैसे मिसाल के तौर पर उनकी तालीम के अंदर शराब की ममानियत नहीं है, शराब की ममानियत नहीं है कि शराब हराम है, इस तरीके से नहीं है। इस्लामी तालीम के अंदर शराब हराम है, दुनियावी तालीम के अंदर शराब हराम नहीं है। शराब हराम ना होने की वजह से कैसी बुराइयां समाज के अंदर हो सकती हैं, उसकी तफसील में ना जाते हुए सिर्फ एक मिसाल देता हूं कि शराब पीने की वजह से जो दिमाग के अंदर इनहिबिटरी सेंटर होता है, एक सेंटर होता है दिमाग के अंदर, वो माउफ हो जाता है। इनहिबिटरी सेंटर जो दिमाग में है वो, उसका काम ये होता है कि अगर इस मजमे में लोग आप बैठे हुए हैं
और बैठे बैठे अगर कोई नात आपको अच्छी लगी है तो उस नात कहीं से सुनाई दे रही है तो उसके साथ में आपका दिल चाह रहा है गुनगुनाने के लिए, बोलने के लिए, जबान से बोलने के लिए। लेकिन यहाँ इस मजलिस में बैठे हुए तो आपका इनहिबिटरी सेंटर कहता है कि नहीं नहीं ये जगह नहीं है यहाँ पर इस तरीके से गुनगुनाने की, तो आप खामोश हो जाते हैं, आप नहीं बोलते हैं। अगर यहाँ पर आप बैठे हैं आपको टॉयलेट आई है तो आप टॉयलेट यहीं पर नहीं करेंगे बल्कि जहां पर करना है वहां करेंगे। ये इनहिबिटरी सेंटर आपको कहेगा कि नहीं ये जगह नहीं है जहां पर आप टॉयलेट करेंगे या इस्तिंजा करेंगे, यहाँ ये जगह नहीं। तो इनहिबिटरी सेंटर ये काम करता है। शराब पीने वाले शख्स का इनहिबिटरी सेंटर जो सेंटर है यहाँ दिमाग के अंदर वो माउफ हो जाता है, वो नॉकडाउन हो जाता है। वो नॉकडाउन होने की वजह से वो शख्स जो है शराब की हालत में ऐसी ऐसी हरकत करता है जिसको हम देखते हैं कि खड़े खड़े पेशाब कर लेता है, गाली गलौज करता है, झगड़ा लड़ाई करता है और बेतुकी हरकतें करता है, बल्कि ऐसी हरकत कर गुजरता है। और जिसका मुझे मालूम है, पता है, मेरे एरिया में एक वाल्टर नाम का एक क्रिश्चियन था, वो शराब की हालत में पहचान नहीं सका अपनी बेटी को कि मेरी बेटी है, बल्कि बीवी की तरह बेटी के पास चला गया। ये है शराब की हुक्म। तो दुनियावी तालीम हासिल करते करते हम बुराइयों में पड़े रहते हैं, बुराइयां हमारे ऊपर, लेकिन अगर हम दीन की तालीम ना हासिल करेंगे तो दुनिया हमारी इस तरीके से होगी लेकिन आखिरत में हम जबरदस्त नुकसान उठाएंगे हमारी आखिरत। तो मुसलमानों, हमारा जो गोल होता है कि इस दुनिया में रहते हुए हम आखिरत की पूरी पूरी तैयारी करें, इस दुनिया में रहते हुए दुनिया की दुनियावी तालीम हासिल करते हुए, दुनिया अच्छी से अच्छी जितनी हम बना सकते हैं उसको करते हुए हम आखिरत की जिंदगी बेहतरीन से बेहतरीन बना के रखें, ये हमारा मकसद होना चाहिए। और इस मकसद को पूरा करने के लिए हमको इसी तरीके के स्कूल कायम करने चाहिए। जब तक हम इस तरीके से स्कूल नहीं कायम करेंगे तब तक ये काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि हम ऐसे स्कूल में जहाँ पर जो जिस तरीके से दूसरे स्कूल हैं, जो इस्लामी स्कूल नहीं है, दूसरे स्कूल हैं, उन स्कूलों का मकसद क्या है? उन स्कूलों का मकसद यही है कि दुनिया अच्छी से अच्छी बनाए, और उस तरीके से वो अपने हिसाब से जिसको दुनिया अच्छी से अच्छी बनाने को समझते हैं उस हिसाब से बनाते हैं। जिस तरीके से पहले मुकर्रर ने ये भी बताया कि वहाँ पर डांस सिखाया जाता है, गाना सिखाया जाता है, उरियानी सिखाई जाती है, इंटरमिंगलिंग ऑफ सेक्स सिखाया जाता है, इस तरीके से जो खलत मलत है, तो वहाँ पर बुराइयों के साथ में तालीम दी जा रही है। लेकिन यहाँ इस्लाम के अंदर अगर हम इस्लामी तालीम देते हैं तो हम ये बुराइयों से पाक रहते हैं, इन बुराइयों से नहीं रहते, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह दीन और दुनिया दोनों की तालीम हासिल करने की वजह से दुनिया भी बेहतरीन होती है और आखिरत भी बेहतरीन होती है। तो इसके लिए हमको ऐसे स्कूल कायम करना लाजमी है। एक स्कूल से हमारा काम नहीं चलेगा, हमको हर इलाके में, हर मुस्लिम इलाके में, हर जगह पर ऐसे इस्लामी स्कूल कायम होने ही चाहिए। जिस तरीके से कुछ दानिश्वर, कुछ समझदार लोग इकट्ठा होकर के एक स्कूल को यहाँ पर कायम करें, उसी तरीके से हर इलाके में ऐसे समझदार इकट्ठा होकर के इस तरीके से कॉपी करें। सिर्फ कॉपी करना है आपको, आपको और कुछ नहीं करना है। नहीं माता है तो आकर के इनसे मुलाकात करें, कॉपी करें किस तरीके से किया जाता है और उस तरीके से कॉपी करें। जिस तरीके से डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक्सपेरिमेंट किया बॉम्बे के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह वो एक्सपेरिमेंट कामयाब रहा, कामयाब हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज इसकी कॉपी हर जगह हो रही है। ये बहुत अच्छी बात है। जब डॉक्टर जाकिर नाइक ये स्कूल कायम कर रहे थे तो उस वक्त उनके लिए एक एक्सपेरिमेंट ही था कि ये होगा कि नहीं होगा, और वो जब डिस्कस करते थे लोगों से कि मैं इस तरीके से करने जा रहा हूँ कि यह कामयाब होगा कि नहीं होगा, तो लोग उसको डिस्करेज करते थे, बोलते थे कि ये तो बहुत मुश्किल बात है, दीनी तालीम और दुनियावी तालीम ये कैसे मुमकिन है, ये तो पॉसिबल है ही नहीं। उलमा कराम जो है उसको डिस्करेज करते थे कि ये कैसे, ये तो बहुत बेकार, ये तो नामुमकिन बात है आप जो है इस तरीके से करने जा रहे हैं कि दीनी तालीम और दुनियावी तालीम दोनों साथ में। बल्कि बहुत बड़े स्कॉलर कहते हैं कि ये बेकार काम कर रहे हो और ये ना फेल हो जाओगे, ये नहीं कर पाओगे इस तरीके से। तो डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कम से कम आप इंशाल्लाह तो बोलिए, आप मुझे डिस्करेज मत, बल्कि कम से कम इंशाल्लाह तो बोलिए। और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके से स्कूल कायम की और अल्हम्दुलिल्लाह दीनी और दुनियावी दोनों तालीम देते हुए एक अच्छा एक्सपेरिमेंट दुनिया के सामने पेश किया कि इस तरीके से हो सकता है। हम कॉन्वेंट स्कूल में जो तालीम हासिल करते हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह आए स्कूल के बच्चे उस कॉन्वेंट स्कूल के मुकाबले में हम बहुत अच्छी इंग्लिश भी बोलने वाले हैं। जो मदरसे के अंदर जो दीनी तालीम दी जाती है उस तरीके से हम यहाँ भी वही तालीम देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोनों किस्म की तालीम देते हुए ऐसे स्कूल अल्हम्दुलिल्लाह कायम किए जा सकते हैं और कायम हो रहे हैं।
जरूरत इस बात की है कि हर इलाके के अंदर ऐसे स्कूल कायम हो। दूसरी बात जो ये भी बात किसी तरीके से आ चुकी है वो ये कि हमारे सब्जेक्ट्स जो हैं, जो हिस्ट्री ज्योग्राफी मैथ जो भी है, वो इस्लामाइज हो। इस्लामाइज हो, इस्लामाइज मतलब कि अगर वो जो बायोलॉजी की किताब है तो उसको इस तरीके से मुरतब किया जाए कि वो तौहीद की भी किताब बन जाए। अगर वो फिजिक्स की किताब है तो इस तरीके से मुरतब की जाए कि वो तौहीद की किताब बन जाए। तो इस तरीके से हम इस्लामाइज करें किताबों को। लेकिन अगर वो उस वक्त तक नहीं हुआ है तो कम से कम टीचर्स उस तरीके से ट्रेन हो कि उस किताब को उस अंदाज में उस तरीके से पढ़ाएं। अगर डार्विन थ्योरी की बात आ रही है तो वहां पर आदम की तखलीक के बारे में उसको तफसील से उसकी तफसीर बयान करें। अगर बिग बैंग की बात आ रही है तो सूरह अंबिया की सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30 की बात करें कि उस तरीके से वो बात वहां रही। तो इस तरीके से उसको टीचर्स जो है ट्रेन हो और उस तरीके से उस सब्जेक्ट को पढ़ाएं। जब तक ये मामला नहीं हो पाया है, जब तक ये मामला नहीं हो सकता, तब तक हम अपने घर का माहौल को उस तरीके से बनाएं। अगर हंगामी तौर पर हर जगह पर स्कूल कायम नहीं हो रही है तो अपने घर का माहौल इस तरीके से बनाएं कि उसकी जो मुजिर असरात, जो नुकसानात हो रहे वो उसके कम हो, उसको न्यूट्रलाइज कर पाएं। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम अरबी क्लासेस जगह जगह कायम कर सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर मेरी मिसाल लीजिए, मेरे घर के अंदर 7 भाई हैं। 7 भाई के दूसरे जो बच्चे सारे इस्लामी स्कूल नहीं जा सकते वो कैम्ब्रिज स्कूल में जाते हैं, दूसरे कॉन्वेंट स्कूल में जाते हैं। हमने ये इंतजाम किया कि सारे बच्चों को इकट्ठा करके एक उस्ताद को रख लिया जाए और हफ्ते में 3 दिन आकर के वो अरबी क्लास पढ़ाते हैं, अरबी क्लास कर। तो इस तरीके से अरबी लैंग्वेज हम उसका रवाज रखें और हर इलाके में जहाँ भी हो सकता है उस तरीके से अरबी लैंग्वेज पढ़ाएं। घर के अंदर आदाब और दुरूस और सीरत ऐसी किताबें पढ़ाएं। दुआएं, जो मसनून दुआएं हैं, बच्चों को पढ़ाएं और सिखाएं। और हर वक्त जो टॉयलेट में जाने की दुआ है, टॉयलेट से बाहर निकलने की दुआ है, इस तरीके से दुआएं पढ़ाएं और उसके माने के साथ में, तर्जमे के साथ में समझता हुआ ये पढ़ाएं। जैसे मिसाल के तौर पर जब टॉयलेट के लिए जाते हैं तो दुआ है इन अऊज़ बिल्लाहि मिनल खुबुस वल खबाइस कि हमें शैतान मर्द और उससे पनाह मांगते हैं। और जब टॉयलेट के बाहर आते हैं तो गुफराना का दुआ पढ़ते हैं। गुफराना का क्यों पढ़ते हैं? हम टॉयलेट से जब बाहर निकलते हैं तो कहते हैं गुफराना का, ए अल्लाह हमको माफ कर दे। हम गुफराना का क्यों पढ़ते हैं? हम टॉयलेट के अंदर कोई गुनाह कर रहे थे कि बाहर आकर के गुनाह माफी मांग रहे हैं? नहीं। तो हम जब पूछते हैं तो लोग ये कहते हैं कि नहीं नहीं, हम गुनाह नहीं कर रहे थे, बल्कि हम टॉयलेट के अंदर जब 5 मिनट जो भी वक्त गुजरता है वहां पर हम जिक्र अस्कार नहीं कर सकते, तो जिक्र अस्कार नहीं कर पाए हम वहां उस वक्त, इसलिए हम उसकी माफी मांगते हैं कि अल्लाह हमको माफ कर दे, हम जिक्र अस्कार नहीं कर सकते। मेरा सवाल ये है कि अगर 5 मिनट हम जिक्र अस्कार नहीं कर सके तो उसके लिए तो आप माफी मांग रहे हैं, लेकिन 5 मिनट निकलने के बाद में पूरा 24 घंटा जो जिक्र से खाली है उसकी माफी कहां? जो जिक्र से पूरी 24 घंटा खाली है उसके माफी कहां? तो इस तरीके से हम दुआएं तर्जमे के साथ पढ़ाएं, इस तरीके से माहौल घर का हम इस्लामाइज करें, घर को इस्लामी माहौल बनाएं, तो इंशाल्लाह जो मुजिर असरात वहां हो रहे हैं वो यहां जायल हो गए। बस इसी से मैं अपनी बात खत्म करता हूं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह अल्लाह।